heart sound, Erb's point, pulmonic heart in the, I hope it is clear. Hello everyone, in this video we are going to discuss about a very important topic which is auscultation points of the heart sounds. हमारे पास heart sounds होती हैं 5. उन पांचों साउंड्स को ऑस्कल्टेट करने के लिए डिफरेंट लैंडमार्क्स है जहां पे हम स्टेथोस्कोप को प्लेस करके उन हर्ट साउंड्स को ऑस्कल्टेट करते हैं, राइट? सो पहले आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी 5 हर्ट साउंड्स हमारे पास ऑस्कल्टेशन पॉइंट्स में हमें लर्न करनी है. फर्स्ट इज एओर्टिक, पल्मोनिक, Erb's point, tricuspid heart sound and the mitral. ये 5 ऑस्कल्टेशन पॉइंट्स हैं जो आपको मेमोराइज करने हैं. इट विल बी बेस्ट इफ यू रिमेंबर देम इन दिस सीक्वेंस ओनली. तो आपको ऑस्कल्टेशन पॉइंट्स को मेमोराइज करना बहुत इजी हो जाएगा. सो इफ यू लर्न देम दिस वे इट इज वेरी इजी फॉर यू टू रिलेटिवली मेमोराइज द पॉइंट्स एज वेल अलोंग विद द लैंडमार्क्स, राइट? सो उसके बाद क्या होता है, अब हमारे पास ये पांचों साउंड्स में से जो एओर्टिक साउंड होती है वो राइट साइड ऑफ द स्टर्नल बॉर्डर ऑस्कल्टेट होती है, जो बाकी चारों हैं ये लेफ्ट, राइट? अब हमारे पास स्टर्नम है विच इज द ब्रेस्ट बोन. ब्रेस्ट बोन के ओनली राइट साइड एक ही हर्ट साउंड ऑस्कल्टेट होती है जिसको बोला जाता है एओर्टिक हर्ट साउंड, ठीक है, जो राइट साइड पे ऑस्कल्टेट होती है. बाकी जो पल्मोनिक, Erb's point होता है, ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल, ये चारों हर्ट साउंड्स हमें लेफ्ट साइड ऑफ द स्टर्नल बॉर्डर ऑस्कल्टेट होती हैं, राइट? उसके बाद अब एओर्टिक का लैंडमार्क क्या है? व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एओर्टिक हर्ट साउंड we are going to auscultate it. First thing, we are going to auscultate it on the right sternal border, right? So on the right sternal border पे भी कहाँ पे? Right sternal border, second intercostal space. We have ribs. दो ribs के बीच में एक स्पेस होता है जिसको बोलते हैं इंटरकोस्टल स्पेस. जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, इट इज द सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस. इस इंटरकोस्टल स्पेस के राइट स्टर्नल बॉर्डर पे हम एओर्टिक हर्ट साउंड को ऑस्कल्टेट करते हैं. आई होप इट इज क्लियर. उसके बाद आता है पल्मोनिक हर्ट साउंड. पल्मोनिक हर्ट साउंड भी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस पे ही ऑस्कल्टेट होती है, बट ऑन द लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर, ऑन द लेफ्ट स्टर्नल बॉर्डर. उसके बाद Erb's point. Erb's point इसके ठीक नीचे होता है and it is on the third intercostal space of the right sternal border. ये कहाँ पे होता है? On the third intercostal space of right sternal border. उसके बाद जो नीचे दो साउंड्स बचती हैं which is tricuspid and the mitral. Tricuspid is auscultated on the fourth intercostal space. बट आपको मेमोराइज क्या करना है? जो हमारी मिट्रल हर्ट साउंड होती है, मिट्रल हर्ट साउंड हमें ऑस्कल्टेट होती है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे इन द मिड क्लेविकुलर लाइन. आई होप इट इज क्लियर. जो मिट्रल हर्ट साउंड होती है वो फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे ऑस्कल्टेट होती है इन द मिड क्लेविकुलर लाइन. ये आपको लर्न करना है, राइट? इट इज फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस इन द मिड क्लेविकुलर लाइन. यही वो पॉइंट है जहां पे हम एपिकल पल्स को फील करते हैं. आई होप दिस वीडियो वाज इंफॉर्मेशनल फॉर यू. डू सब्सक्राइब फॉर मोर. थैंक यू.